ଗୁଡ଼୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଫ୍ରେଣ୍ଡ୍ସ, ସକାଳର ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବରରେ ପୁଣି ଥରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ଜିତା ଫ୍ରେଣ୍ଡ୍ସ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଭଳି ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ବଛା ବଛା ଖବର ସହିତ, ଯାହାକି ଯୋଜନା, ନିଯୁକ୍ତି, ନୂଆ ନିୟମ, ବଡ଼ ବଡ଼ ଘୋଷଣା ସହିତ ରାଜନୀତି ଭଳି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଏହି ଖବର ଭିଡ଼ିଓରେ ରହିଛି। ଏବଂ ମହାମାରୀରେ କେତେ ଆକ୍ରାନ୍ତ, କେଉଁ ଜିଲ୍ଲାରୁ କେତେ ସୁସ୍ଥ ହୋଇଛନ୍ତି, ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ଆମ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ରହିଛି। ତେଣୁ ଆପଣମାନେ 2 ମିନିଟ୍ ଅଧିକ ସମୟ ଦେଇ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ। ଏବଂ ଆଜି ଦିନର ଖବର ଜାଣିବା ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ କୌଣସି ଭିଡ଼ିଓ କିମ୍ବା ନ୍ୟୁଜ୍ ପେପର୍ ଦେଖିବାକୁ ପଡ଼ିବନି, ସେଥିପାଇଁ ଚାଲନ୍ତୁ ଡେରି ନକରି ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଉପରେ ନଜର ପକାଇବା। ନଜର ପକାଇବା ପୂର୍ବରୁ ଯଦି ଆମ ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ହୋଇ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍ତି ତ ତଳେ ଦିଆଯାଇଥିବା ନାଲି ରଙ୍ଗର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବଟନ୍ରୁ କ୍ଲିକ୍ କରି ପାଖରେ ଥିବା ଘଣ୍ଟି ଚିହ୍ନକୁ ଦେବେ, ଅଲ୍ ନୋଟିଫିକେସନ୍କୁ ଦବାଇ ଦିଅନ୍ତୁ। କାରଣ ପ୍ରତିଦିନ ଏମିତି ଲାଟେଷ୍ଟ ଅପଡ଼େଟ୍, ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ପାଇବା ପାଇଁ ଆମ ସହ ଯୋଡ଼ ହୋଇ ରହିଥାନ୍ତୁ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଆମେ ଯେବେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଆଣିବୁ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିବ ସର୍ବପ୍ରଥମେ। ନମ୍ବର 1, ଆଣ୍ଡାମାନ ନିକୋବର ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜକୁ ଛୁଇଁଲା ମୌସୁମୀ, ଚାଷୀ କୂଳ ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ଆସିଲା ଖୁସି ଖବର। ଏଥର ଆସୁଛି ଆଗୁଆ ମୌସୁମୀ। ସୋମବାର ଦକ୍ଷିଣ ପଶ୍ଚିମ ମୌସୁମୀ ବାୟୁ ଆଣ୍ଡାମାନ ନିକୋବର ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜରେ ପ୍ରବେଶ କରିଛି, ଏନେଇ ଭାରତୀୟ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ସୂଚନା ଦେଇଛି। ଏହାର ପ୍ରଭାବରେ ଆଣ୍ଡାମାନ ନିକୋବର ଦ୍ୱୀପପୁଞ୍ଜରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହୋଇଛି ଏବଂ ଆସନ୍ତା 2-3 ଦିନ ମଧ୍ୟରେ ଆଣ୍ଡାମାନ ସାଗରରେ ପୂର୍ବ କେନ୍ଦ୍ର ଅଞ୍ଚଳକୁ ପ୍ରସାରିତ ହେବ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି। ସେହିପରି ଲକ୍ଷାଦ୍ୱୀପ ଉପରେ ମଧ୍ୟ ସାମୁଦ୍ରିକ ଘୂର୍ଣ୍ଣିବଳ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି। ଏହା ପ୍ରଭାବରେ ଉତ୍ତର ତାମିଲନାଡ଼ୁ ଉପକୂଳବର୍ତ୍ତୀ ଅଞ୍ଚଳରେ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି। ନମ୍ବର 2, ଆସିଲା ପୁଣି +2 ରେଜଲ୍ଟକୁ ନେଇ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। 2022-23 ଯୁକ୍ତ 2 ପରୀକ୍ଷା ଆସନ୍ତା 31 ତାରିଖରେ ଶେଷ ହେବ। ଏହାରି ମଧ୍ୟରେ ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ପରୀକ୍ଷା ଶେଷ ହୋଇଥିବା ବେଳେ ଦ୍ୱିତୀୟ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ପରୀକ୍ଷା ଗତ 11 ତାରିଖରୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି। ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ପରୀକ୍ଷା ଶେଷ ହେବା ପରେ ଆସନ୍ତା 22 ତାରିଖରୁ ମୂଲ୍ୟାଙ୍କନ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆରମ୍ଭ କରିବାକୁ ପୂର୍ବରୁ ନିଷ୍ପତ୍ତି ହୋଇଥିଲେ ହେଁ କିଛି କାରଣ ବଶତଃ ଖାତା ଦେଖା ମେ 25 ତାରିଖରୁ ଆରମ୍ଭ ହେବ ଏବଂ ଖାତା ଦେଖା ଲାଗି ପ୍ରାୟ 24ରୁ 26 ଦିନ ଲାଗିବ। ପରେ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଶେଷ ହେବା ପରେ ଜୁଲାଇ ପ୍ରଥମ ସପ୍ତାହରେ ରେଜଲ୍ଟ ପ୍ରକାଶ କରାଯିବ ବୋଲି +2 ପରିଷଦ ପକ୍ଷରୁ ସୂଚନା ମିଳିଛି। ତେବେ ମିଳିଥିବା ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଏଥର ବିଜ୍ଞାନ ଏବଂ ବାଣିଜ୍ୟର ସମସ୍ତ ଉତ୍ତର ଖାତା ଏହି ମୂଲ୍ୟାଙ୍କନ ପଦ୍ଧତିରେ କରାଯିବ। 4ଟି ଜୋନ୍ ଯଥା ବ୍ରହ୍ମପୁର, ସମ୍ବଲପୁର, ବାରିପଦା ଏବଂ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଜୋନ୍ରେ 37ଟି ଇ ମୂଲ୍ୟାଙ୍କନ କେନ୍ଦ୍ରରେ ବ୍ୟବସ୍ଥା ହୋଇଛି। ସେହିପରି କଳା ଏବଂ ଧନ୍ଦାମୂଳକ ଶିକ୍ଷାର ମୂଲ୍ୟାଙ୍କନ 64ଟି କେନ୍ଦ୍ରରେ କରାଯିବ। ନମ୍ବର 3, ବିମାନ ଯାତ୍ରୀଙ୍କ ପାଇଁ ଆସିଲା ବଡ଼ ଝଟକା। ବିମାନରେ ଯାତ୍ରା କରୁଥିବା ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ଆସିଲା ଏବେ ବଡ଼ ଝଟକା, କାରଣ ମହଙ୍ଗା ହୋଇପାରେ ବିମାନ ଯାତ୍ରା। ତେବେ ସରକାରୀ ତୈଳ କମ୍ପାନୀଗୁଡ଼ିକ ପାଇଁ ଇନ୍ଧନ ମୂଲ୍ୟ ETF ମୂଲ୍ୟକୁ 5% ବୃଦ୍ଧି କରିଛନ୍ତି। ଏହି ବୃଦ୍ଧି ପରେ ବିମାନ ଇନ୍ଧନ ମୂଲ୍ୟ ରେକର୍ଡ ସ୍ତରରେ ପହଞ୍ଚିଯାଇଛି, ଯାହାକି 2022 ମସିହାରେ ବିମାନ ଇନ୍ଧନ ମୂଲ୍ୟ 10 ଥର ବୃଦ୍ଧି ପାଇସାରିଲାଣି, ଯାହାକି ବିଶ୍ୱ ସ୍ତରରେ ଔଷଧିତ ତେଲ ଦର ମୂଲ୍ୟ ବୃଦ୍ଧି ଇନ୍ଧନକୁ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଭାବିତ କରିଛି। ସରକାରୀ ତୈଳ କମ୍ପାନୀଗୁଡ଼ିକ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ରାଜଧାନୀ ETF ମୂଲ୍ୟରେ 5% ବୃଦ୍ଧି କରିଛନ୍ତି। ନମ୍ବର 4, ପୁଣି ବଢ଼ିଲା ଏହିସବୁ ଦର। ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ CNG ଗାଡ଼ି ଅଛି ତେବେ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଆସିଛି ବଡ଼ ଖବର। ଗତ 1 ବର୍ଷରେ ରାଜଧାନୀ ଦିଲ୍ଲୀରେ ସମେତ ଅଲଗା ଅଲଗା ସହରରେ CNGର ଦାମ ରେକର୍ଡ କରିଛି ଏବଂ ଦିଲ୍ଲୀରେ ଗତ 1 ବର୍ଷରେ CNG ଦାମ 69.60% ବୃଦ୍ଧି ହୋଇଛି। ଏହା ପୂର୍ବରୁ ଇନ୍ଦ୍ରପ୍ରସ୍ଥ ଗ୍ୟାସ୍ ଲିମିଟେଡ୍ IGL ମେ 15ରେ ମଧ୍ୟ 2 ଟଙ୍କା ପ୍ରତି କିଲୋ ଦାମ ବଢ଼ିଥିଲା। ତେବେ ଦିଲ୍ଲୀ NCRରେ CNGର ଦାମ 71.61 ପ୍ରତି କିଲୋଗ୍ରାମକୁ ବୃଦ୍ଧି ପାଇ 73.61 ପ୍ରତି କିଲୋଗ୍ରାମରେ ବିକ୍ରି ହେଉଛି। ଗତ 2 ମାସରେ CNG ଦାମ 12 ଥର ବଢ଼ିଯାଇଛି ଏବଂ ଦାମରେ 7 ମାର୍ଚ୍ଚ ପରେ ଏହା ଦାମ 12 ଥର ବୃଦ୍ଧି ଘଟିଛି। ଏହି ସମୟ ମଧ୍ୟରେ CNG ଦାମ 17.06 ବୃଦ୍ଧି କିଲୋଗ୍ରାମ ବଢ଼ିଛି। ନମ୍ବର 5, ଆସିଲା ପୁଣି ଚାଷୀଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ବଡ଼ ଖବର। କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ରବିବାର ଚାଷୀଙ୍କ ଠାରୁ ଗହମ କିଣା ଅବଧିକୁ ଚଳିତ ମାସ 31 ଯାଏଁ ବୃଦ୍ଧି କରିଛନ୍ତି। କୃଷକମାନେ ଯେଭଳି କୌଣସି ସମସ୍ୟା ସାମ୍ନା ନ କରନ୍ତି ତାକୁ ସରକାର ଧ୍ୟାନ ରଖି ଏଭଳି ପଦକ୍ଷେପ ଗ୍ରହଣ କରିବାକୁ କହିଛନ୍ତି। ଦର ବୃଦ୍ଧି ଏବଂ ଖାଦ୍ୟ ନିରାପତ୍ତାକୁ ଧ୍ୟାନ ରଖି ସରକାର ଗହମ ରପ୍ତାନୀ ଉପରେ କଟକଣା ଲଗାଇବା ପରେ ଚାଷୀଙ୍କ ଠାରୁ ଗହମ କିଣା ଅବଧି ବୃଦ୍ଧି ନେଇ ଏଭଳି ନିଷ୍ପତ୍ତି ଗ୍ରହଣ କରିଛନ୍ତି। ନମ୍ବର 6, ଆସୁଛି ଆଉ ଏକ ଲଘୁଚାପ। ପୂର୍ବ କେନ୍ଦ୍ର ବଙ୍ଗୋପସାଗରରେ ଆଉ ଏକ ଲଘୁଚାପ କ୍ଷେତ୍ର ସୃଷ୍ଟି ହେବା ନେଇ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ ପୂର୍ବାନୁମାନ କରିଛି। ଆସନ୍ତା 19 ତାରିଖ ସୁଦ୍ଧା ଏକ ଲଘୁଚାପ କ୍ଷେତ୍ର ସୃଷ୍ଟି ହେବା ନେଇ ପାଣିପାଗର କେନ୍ଦ୍ର ନିର୍ଦ୍ଦେଶକ HR ବିଶ୍ୱାସ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି ଏବଂ 9ଟି ଜିଲ୍ଲାରେ ବଜ୍ରପାତ ସମ୍ଭାବନା ଥିବାରୁ ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ କେନ୍ଦ୍ର ପକ୍ଷରୁ ଏହି ସମସ୍ତ ଜିଲ୍ଲାକୁ ୟେଲୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଜାରି କରାଯାଇଛି। ଏବଂ ଅନ୍ୟପଟେ ଆଜି ଏବଂ ଆସନ୍ତାକାଲି ରାଜ୍ୟର ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ କାଳବୈଶାଖୀ ବର୍ଷା ହୋଇପାରେ, ଯାହାକି ଆଜି ଝାରସୁଗୁଡ଼ା, ସମ୍ବଲପୁର, ଦେବଗଡ଼, ଅନୁଗୁଳ, ଢେଙ୍କାନାଳ, କଟକ, କେନ୍ଦୁଝର, ମୟୂରଭଞ୍ଜ, ଯାଜପୁର, କଟକ, ବାଲେଶ୍ୱର ଆଦି ଜିଲ୍ଲାରେ
घंटा पर 30 रु 40 किमी वेग पवन बहिबा स बिजली गड़गड़ी स वर्षा होई पारे एवं से परे आसंता काली मालकानगिरी कोरापुर रायगडा गजपति गंजाम कंधमा रायगडा खोरदा एवं पुरी जिला रे मध्य वर्षा होई पारे। नंबर 7 आसिला पुनी टंका लेना दणकुनी बहुत बड़ खबर कैश ट्रांजैक्शन लागि पुनी थरे सरकार केंद्र प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी नियम बदलेबा को प्रस्तुत करि सल्लाणे सही अनुसार 26 मई 2022 रु टंका उठाण एवं जमा करबा नियम बदली जीव टैक्स चोरी रोकिबा निमन्ते आयकर विभाग पर एही नियम परिवर्तन करा दिछि। नूतन परिवर्तन अनुसार आपण बिना पैन नंबर 20 लाख टंका अधिक किबा जमा किबा डिपोजिट करि पारिबे नाही किबा टंका उठाण मध्य करि पारिबे नाही एवं 20 लाख टंका पर्यंत यदि आपण टंका जमा किबा आपणक उठेबा पय चेष्टा करिबे तेबे आपणक पैन नंबर किमा आधार नंबर बाध्यतामूलक एबे करा जायछि। नंबर 8 आसिला पुनी मोदी सरकार को नुआ योजना अनसंगठित क्षेत्र रे काम करथवा कर्मचारी को पई केंद्र सरकार को पक्ष एक नूतन योजना लागू करा जायछि। ई योजना रे आपन संगठित श्रमिक को पेंशन मिलिबो जाकी प्रधानमंत्री समयोगी मानधन योजना रे रास्ता कड़ रे गाड़ी चलुथवा व्यक्ति रिक्शा चालक श्रमिक दिन मजुरिया समस्त ई योजना लाभ उठे पारिबे। यही योजना रे दैनिक 2 टंका कम निवेश करी वार्षिक 36000 टंका रो पेंशन मिलिबो। ए योजना रे मासिक 55 टंका रो निवेश करबा को पड़िथाय अर्थात दिन को 2 टंका रो कम निवेश रे मध्य आपण 36000 पेंशन उठे पारिबे। ए योजना रे शामिल हेबा पई सर्वनिम्न वयस सीमा 18 रो सर्वाधिक वयस सीमा 40 वर्ष रहिछि। तेबे 40 वर्ष वयस रे जदि आपण ए योजना रे किबा शामिल हेबे ताहेले आपण को मासिक 200 टंका जमा करबा को पड़िबो। नंबर 9 ओडिशार पुणी आज ह्रास पाइला महामारी संक्रमण संख्या आज पुणी ओडिशार ह्रास पाइला महामारी संक्रमण संख्या जाकि गत 24 घंटा भितर पुणी मात्र 7 जन महामारी आक्रांत होता बेले क्वारंटाइन सेंटर 5 जन एवं स्थानीय संक्रमित 2 जन रही चिन्हट होता आक्रांत मध्य 18 वर्ष कम बयस मात्र 2 जन शिशु रही तेरे यहाँ मिसी राज्य मोट आक्रांत संख्या 12,88,311 को वृद्धि पाई। नंबर 10 शिवलिंग मिलिथिबा स्थान को सील बहु परे प्रतिबंधक ज्ञानव्यापी मस्जिद परिसर रो शिवलिंग मिलिथिबा दाबी परे अदालत उक्त स्थान को सील करबा को आदेश देछंती। शिवलिंग मिलिथिबा स्थान को तुरंत सील करा जिवा सहित सेटा को कार्य को प्रवेश करबा को न देबा पई अदालत कहछंती। उक्त स्थान को सुरक्षित करबा दायित्व जिला प्रशासन एवं सीआरपी को दिया जाइछि। तेबे मस्जिद परिसर रे थिबा कुवरो शिवलिंग मिलिथिबा दाबी परे किछि कहबा को जिला मजिस्ट्रेट कौशल राज मना कर हिंदू पक्ष तुरंत अदालत को पहुंची अदालत उक्त स्थान को सील करने को प्रथम आदेश देते सेठे विजु करने बहु प्रतिबंध लागू करते। नंबर 11 आसला पुणी समस्त बड़ योजना आजिकल बीमा पाइबा कौन सस्ता कम कि सहज कम नुहे एपण को वर्ष को हजार हजार टंका खर्च करने को पड़ता है। कौन दुर्घटना घटना समय दुर्घटना बीमा किंबा दुर्घटना बीमा खूब काम आसी थाए किंतु घर कंपानी कूड़े को यार प्रीमियम हार बहुत अधिक एपरि स्थित साधारण जनता दुर्घटना जनित कवरेज सहित बीमा पाइबा सहज कथा नुहे तेरे देश लोकों पर समस्या समाधान पर आसी बड़ योजना जहाँकि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना ये केवल वार्षिक 12 टंका खर्च में दुर्घटना बीमा किंबा दुर्घटना कवरेज प्रदान करी पारिबो जहाँकि 2015 फेब्रुआरी 28 तारीख में प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना तत्कालीन अर्थमंत्री अरुण जेटली वार्षिक बजेट 2015-16 घोषणा करा जायतिला। ए योजनार मूल उद्देश्य हेउछि भारत विशाल जनसंख्या को सुरक्षा बीमा जोगेबा पई जो पाखरे बीमा नाही सेवा को इतरे सहायता प्रदान करा जिवो एवं ए बीमा योजना अधरे दुर्घटना बीमा वार्षिक 12 टंका प्रीमियम रे करा जिवो। यह योजना 12-18 वर्ष रु 70 वर्ष बयस जेकोसी लोक ये आवेदन करें। नंबर 12 एणिकी धान चाषी को एकर पिछा मिल 1,500 टंका बर्तमान रवि सीजन समाप्त हो जाए कृषक मैंने खरीफ चाष प्रस्तुति लग पड़ते तेरे परिप्रेक्षी पंजाब मुख्यमंत्री भगवंत मान किसान मान बड़ निष्पत्ति जहाँकि धान चाष रोपण करने परिवर्त बीज रोपण करने सरकार प्रोत्साहित करछंती जाकि सीधा सरक धान बीज रोपण करथवा चासी को आर्थिक रूप से सहायता दिया जिवा नै सरकार पदक्षेप नैछंती। तेबे धान रोपण करबा द्वारा खेत पई अधिक जलर आवश्यकता रहिताए अपर्याप्त मौसमी वर्षा एवं जलवायु जलस्तर ह्रास को देखि सरकार एक बड़ निष्पत्ति नैछंती। आगामी खरीफ सीजन ठारु जो कृषक मैंने
सीधा असलक धान मंजी रोपण करेंगे से मैं एक पिछा 1500 टंका सहायता मिल। नंबर 13 आसला पुणी समवाय निर्वाचन को नहीं बहुत बड़ खबर आसंता 19 और 24 तारीख दुईट पर्यायर समवाय निर्वाचन होब दल वरिष्ठ नेतृत्व सहित बिजेडी सुप्रिमो बीसी कथा होती निर्वाचन परिचालना नहीं बिजेडी सातजुणा कमिटी गठन कर जिला और जनस्तर में कमिटी गठन करने को बैठक में ब्लूप्रिंट प्रस्तुत हो। नंबर 14 ओडिशा आसे प्रियंका गांधी राज्य कांग्रेस अवस्था दिनक दिन शोचनीय होता बोली सशक्त करने आसवाकूंट प्रियंका गांधी ओडिशा को अखिल भारतीय कांग्रेस कमिटी पक्ष अनुष्ठित चिंतन शिविर में जोगद फेर पर एमती बयान देखते निरंजन पट्टनायक प्रियंका उपस्थित राज्य कांग्रेस आहरी सशक्त हो से कहते निरंजन पट्टनायक तेरे संगठन को किपरि दृढ़ीभूत कर राजनीति एवं अर्थनीति प्रसंग में विस्तृत भाव में आलोचना कर ओडिशा को पुणे प्रियंका गांधी आस बोली से सूचना प्रदान कर। नंबर 15 आसला पुणी समस्त राशन कार्डधारी बहुत बड़ खुशी खबर पंजाब में आप सरकार क्षमता को आसवा पर एक बड़ घोषणा करते मुख्यमंत्री भगवंत मान जाकि पंजाब एवं ढांचारे घर को घर राशन जोगेदे सहित समस्त को पुणी आर्थिक सहायता बाबद को पुणी टंका देवे घोषणा करते जाकि वर्तमान सरकार घर को घर राशन सामग्री जोगेदे आहरी राशन घर को घर मागणा जोगे देवा से निष्पत्ति योजना एक विकल्प भाव में रहाकि अधिकारी फोन करेंगे और वितरण समय मागे से ही समय राशन वितरण हो पूर्वर से ही योजना आम आदमी पार्टी दिल्ली सरकार आरंभ करते कि पंजाब सरकार पदक्षेप ग्रहण कर। नंबर 16 आज पुणी भारत में सामान्य कमिला महामारी संक्रमण संख्या आज पुणी भारत में सामान्य कमिला महामारी संक्रमण संख्या जहाँकि गत 24 घंटा भितर पुणे 2202 जन महामारी आक्रांत होता बेले नूतन संक्रमित को मिशे पर्यटन देश में मोट आक्रांत संख्या 4,31,32,801 को वृद्धि पाई से आज 2550 जन सुस्थ घर को फेर। नंबर 17 राम जन्मभूमि परिसर को आसला पुणी बड़ खबर राम मंदिर निर्माण कमिटर दुईट दिवसीय बैठक शेष हो यह बैठक में बहु महत्वपूर्ण निष्पत्ति जहाँकि राम जन्मभूमि परिसर में रामचरित मानर रचयित तुलसीदास मंदिर तैयारी होगा नहीं सहमति प्रकाश पाई यह छड़ा भक्तों सुविधा को विकसित करने मंत्र होता जहाँकि राम मंदिर निर्माण सहित भक्तों सुविधा पर एक तीर्थयात्री सुविधा केन्द्र निर्माण जहाँकि खुबशीघ्र यार मानचित्र तैयारी निर्देश इंजीनियर को दि जाए एवं राम मंदिर निर्माण कमिटी द्वितीय दिन बैठक रविवार सर्किट हाउस होता जहाँकि बैठक में राम मंदिर निर्माण सहित भक्तों पर सब प्रकार सुविधा विकसित करने मंत्र होता। नंबर 18 बढ़ला समस्त श्रमिकों महंगा भत्ता राज्य सरकार श्रमिकों महंगा भत्ता वृद्धि करते राज्य 98 क्षेत्र श्रमिकों पर महंगा भत्ता वृद्धि हो महंगा भत्ता 11 टंका लेखे वृद्धि नहीं राज्य सरकार बड़ घोषणा करते तेज एप्रिल पहला पिछला भाव में लागू करने को घोषणा होता कि कुशली अणकुशली दक्ष एवं सुदक्ष श्रमिकों क्षेत्र यह लागू हो तेरे श्रमिक मान त्याग कर्तव्य निष्ठा और समाज पर सेमकर अवदान को मन पका जहाँकि 1800 मसीह आमेरिकार कर्म क्षेत्र श्रमिक मान सुरक्षा उत्तम वातावरण और निर्दिष्ट समय काम करने अनुमति देवा एक विराट श्रमिक आंदोलन टेकला और दिनक 16 घंटा बदले 8 घंटा काम करने को सेने दावी करते इस समय पुलिस गुली में दुज श्रमिक मृत्यु होगापर आंदोलन आहरी तीव्र होता यहाँ श्रमिक मान दावी को आमेरिका सरकार मानि नहीं। नंबर 19 आसला पुणी पीएम किसान योजना को बहुत बड़ खबर पीएम किसान योजना थिबा कृषकों पर आसला एक खुशी खबर प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी किसान योजनार 11तम किस्ती खुबशीघ्र जारी करने को जाती कृषक योजना 11तम किस्ती तालिका भी जारी कराकि आप चाहिए एवं आप चेक करेंगे तेरे नियम अनुसार ये योजनार प्रथम किस्ती 1 अप्रैल 31 जुलाई मध्य जारी करें द्वितीय किस्तर पैसा 1 अगस्ट 30 नवेम्बर मध्य जारी करतीत तृतीय किस्तर पैसा 1 डिसेम्बर 31 मार्च मध्य चाषी खाता को आसे अर्थात चलित मसकोण मुहूर्त कि तारीख में चाषी खाता को 11तम किस्ती टंका पठाइबारती सरकार से आम आपको रिक्वेस्ट करम सह सदा सर्वदा जोड़ रही था कहीं
जुदो ही टोंका देवटा सरकार घोषणा करिवे आमे आपन को आगुटे वीडियो माध्यम रे आमे चैनल माध्यम रे आमे आपन को जोडे देबो ताको देखि आपन कन्फर्म होइबे एवं आउ मध्य जे मन ए पर्यंत आपन को डॉक्यूमेंट को किमा लिस्ट जदि आपन को नाम अछि तबे ई केसी कोइना दिदिबे आपन माने शीघ्र 31 तारिख भीतर ई केसी कोइना तो काहे किना ई केसी एबे बाध्यतामूलक करा जाय छी जदि ई केसी कोइना दिदिबे आपन मन को टंका मिली पारिबो नाही।